ये क्या लिख रखा है इसमें? फ्री में आके दाढ़ी बनाइए, मालिश करवाइए। हाँ सर, आइए आइए बैठिए। सर आप पहली बार आए हो क्या? हमारी दुकान तो बहुत पहले खुली पड़ी है। अबे क्या बकवास मालिश कर रहा है, आराम आराम से करना। अबे आराम से कर, मेरी गर्दन टूट जाती है अभी। अबे साले फ्री में करवाना चाहता है, रुक जा आज तेरे को अच्छे से बताता हूँ, ये ले फिर। अबे नेपाली तौलिया दियो, नहा के आया हो ना, पानी पोंछना है। अब थोड़ा अच्छा लग रहा है। ले भाई नेपाली तेरी तौलिया। अरे यार ये हाथ में काला कैसे? अच्छा नेपाली आज तू बचेगा नहीं मेरे हाथ से।